अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप सब कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अल्लाह पाक आप सबको सेहत तंदुरुस्ती दे। आज हम आपके सामने जो रेसिपी लाए हैं वो है चुकंदर की सब्ज़ी। ये हमने टमाटर ले लिए हैं, 4 अदद उनको हमने कटिंग कर लिए। 4 हमने हरी मिर्चें ले ली हैं और 3-4 लहसुन की जगह लेके हमने कटिंग कर ली और एक प्याज हमने कटिंग कर ली है। हमने एक प्याज कटिंग कर ली देखें, और हमने चूल्हे पे थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको लाइट ब्राउन कर लिया है। अब जैसे ही लाइट ब्राउन होगी हम इसके अंदर बाकी मसाले ऐड करते हैं, आपको दिखाते हैं। ये हमारे चुकंदर हैं आधा किलो, जिनको हमने कटिंग करके अच्छी तरह धो धो के कटिंग करके उबाल लिया है, उनको गला लिया है। इसलिए इनको बड़ा ज़रा टाइम लगता है गलने में, इस वजह से हम जो है इनको पहले उबाल के जो है गला लेते हैं, फिर इसको जो है हम भूनते हैं मसाले डाल के। तो आपको दिखाते हैं, भी आगे चलते हैं। जब तक आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। जल्दी से हम आपको दिखाते हैं। बहुत जल्दी रेसिपी तैयार होती है, बहुत मज़े की बनती है सब्ज़ी। ये हमारे टमाटर डल गए, इसके अंदर हमने टमाटर डाल दिए हैं। अभी टमाटर जैसे ही नरम हो जाएंगे तो हम जो है किसी सब्ज़ी को इसके अंदर भूनेंगे। अभी जब तक हमने प्याज लाल करी, ब्राउन कर ली, प्याज को लाल किया, ब्राउन किया था, फिर इसमें हम टमाटर ऐड कर दिए। अभी हमने मसाले डालेंगे। 1 चम्मच हमारा है हल्दी पाउडर, 1 चम्मच हमारा पिसी लाल मिर्ची और 1 चम्मच हमारी है नमक, और थोड़ा सा हमने डाल दिया था उसमें। जब टमाटर ऐड किया ज़ीरा डाल दिया था, कलौंजी डाल दी थी हमने इसके अंदर। हमने इसमें आधा गिलास पानी डाल दिया है ताकि टमाटर अच्छी तरह नरम हो जाए, घुल जाए। तो जब तक हम इनको रख देते हैं 10 मिनट के लिए। ये हमारे देखें टमाटर नरम हो चुके हैं। अभी हम इसमें अदरक लहसुन 1 चम्मच और हरी मिर्चें डाल देंगे। इनको डाल के अच्छी तरह हम भूनेंगे। ये हमारा मसाला देखें तैयार हो गया काफ़ी हद तक। अब जैसे ये खुश्क होने लगेगा हम इसके अंदर चुकंदर ऐड कर देंगे। ये रेसिपी बहुत अच्छी, बहुत जल्दी और बहुत मज़ेदार बनती है। इतनी अच्छी मज़े की दाल, बहुत इतनी अच्छी कि सब खाएं और दाँत देते रह जाएं, उंगलियां चाटते रह जाएं और बोलें कि हमने तो इससे पहले कभी ये चुकंदर वाली सब्ज़ी ऐसी रेसिपी बनाई ना खाई। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े की बनती है रेसिपी। ये हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अभी हम इसके अंदर चुकंदर डाल देंगे। चुकंदर दरअसल मीठे होते हैं, तो इसकी जो हम सब्ज़ी बनाते हैं उसमें ज़रा मिर्च मसाले ज़्यादा रखते हैं, सही रखते हैं ठीक ठाक, ताकि सब्ज़ी ज़रा मीठी ना लगे। सब्ज़ी इतनी चटपटी उतनी मज़े की लगती है। अब देखिए हमारी सब्ज़ी अच्छी तरह हमने मिक्स कर दी। अब इसको हम भूनेंगे कम से कम 10 मिनट। भूनने के बाद फिर आपको दिखाते हैं। देखें व्यूअर्स, हमारी डिश तैयार हो चुकी है। ये रेसिपी बहुत अच्छी है, बहुत उम्दा, बहुत मज़े की। और इसको हमने 10 मिनट भून लिया था, मसाले सारे मिक्स कर लिए थे। और इसके फ़ायदे बहुत हैं। जिसको खून की कमी है वो चुकंदर का इस्तेमाल करें। चुकंदर को सलाद के तौर पे भी खा सकते हैं। और चुकंदर जो है, जब गाजर का आप जूस बना के पिए तो चुकंदर उसके अंदर भी ऐड कर सकते हैं। चुकंदर एक प्याज जो रोज़ाना खाएगा उसकी आँखों की जो बीनाई है वो तेज़ हो जाती है। जिसकी भी आँखों की बीनाई कमज़ोर है वो रोज़ाना सलाद के तौर पर एक चुकंदर एक प्याज का इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह देखना बहुत जल्दी बीनाई उनकी तेज़ और बहुत अच्छी हो जाएगी। और चुकंदर जो है खून बढ़ाता है। जिसको खून की कमी है वो चुकंदर का इस्तेमाल ज़रूर करें। इंशाल्लाह अल्लाह पाक ने देखे चुकंदर के अंदर बहुत सारी जो है विटामिन्स ज़ायद से भरपूर है। ये आप जो है इस डिश को ज़रूर बनाइएगा। ये डिश तैयार हो गई है हमारी। हमने इसको अच्छी तरह भून लिया है और इसमें नमक थोड़ा सा कम था, हमने इसमें नमक ऐड कर लिया। मिर्च जो है बिल्कुल सही, मसाले भी सही है। अगर आप जो है ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं मिर्च मसाले तो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। गरम मसाले का मैंने इसमें इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया, ना इसमें गरम मसाला डलेगा। आप लोग जो है ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए व्यूअर्स, हमारी जो है डिश तैयार हो चुकी है।
बहुत मज़े की, बहुत उम्दा, बहुत ज़ायकेदार, बहुत फ़ायदेमंद। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा हमारी डिश को, हमारी रेसिपी को। हमारी मज़े की जो है ये रेसिपी इतनी मज़े की बनी है, इतनी अच्छी बनी है कि आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।